तो हेलो गाइस, कैसे हो आप सब। आशा करता हूँ अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और मस्त होंगे। तो दोस्तों, गाड़ी में थोड़ी प्रॉब्लम आ गई थी, इसलिए उसको दिखाना पड़ा। आज आए गाड़ी की प्रॉब्लम दिखाने के लिए। उसमें आ रही थी खड़खड़ खड़खड़ की आवाज़। अगले फ्रंट राइट साइड के लेफ़्ट साइड के टायर में, मतलब फ्रंट के लेफ़्ट साइड के टायर में खड़खड़ खड़खड़ की आवाज़ आ रही। तो उसको मैंने दिखाया और मिस्त्री सही कर रहा है और उसमें सामान डलवाया है मैंने। बुश वगैरह पड़े हैं, एक बुश, दो तरफ बुश डलवाएं। जैसे किसी उस स्थान पर ले जाओ ना, जैसे किसी चक रोड पर या किसी खरंजे पर ले जाने पर वो खड़खड़ खड़खड़ की आवाज़ आती थी। तो मैं परेशान हो गया था। पहले मैंने शॉकर की भी रिपेयरिंग करवाई थी, तब वो करके आवाज़ आ रही थी, वो तो ठीक हो गई। लेकिन उसके बाद फिर खड़खड़ खड़खड़ की आवाज़ आ रही थी, तो वो ठीक कराया मैंने। और अभी उसमें चल रहा है काम और इन भाई साहब ने करा है सही। ये रे भैया, ये भैया बताइए ना, ये बताऊँ, तुमने क्या क्या डाला उसमें। वो है बॉल जॉइंट और गुटके जंपिंग रोड के गुटके डाले और बॉल जॉइंट डाला है इन्होंने। तो भाई गाड़ी मस्त कर देते हैं और एकदम बढ़िया सर्विस। पहले मैंने ही कराई थी इनके पास सर्विस। काफ़ी अच्छी सर्विस करते हैं, ऑयल वगैरह सारी ओरिजिनल चीज़ डालते हैं भाई। और अगर आप नियर बाई के हैं तो इनके पास सर्विस करा लिया करें, कोई दिक्कत नहीं है। और ज़्यादा कॉस्टली सर्विस नहीं बैठती है, इनका चार्ज भी ज़्यादा नहीं है, इतना बढ़िया चार्ज लेते हैं। और जो मतलब उसका जो सामान डलता है उसका तो चार्ज लेते ही हैं, कोई दिक्कत नहीं। जो सामान डलेगा उसका तो चार्ज होगा ही होगा, ऐसा नहीं है। ठीक है, बाकी आपको थोड़ा सा दिखा और देता हूँ आगे जाके, मतलब क्या क्या कराया मैंने दिखा देता हूँ। तो भाई ये है, ये काम कराया मैंने। और यहाँ पे ये था और ये है, ये कराया मैंने। ये मतलब टायर खुला है और टायर खुल के इस टायर में खड़खड़ की आवाज़ आती थी बहुत पहले। और पहले मैंने इसकी दूसरी जगह भी कराया था काम, लेकिन पसंद नहीं आया। और यहाँ ये लिंगी डाली हुई है, ये पहले लिंगी डाल दी थी, लेकिन वो तो आवाज़ बंद हो गई। लेकिन उसके बाद फिर खड़खड़ खड़खड़ की आवाज़ आ रही थी। और वो आवाज़ अब फ़िलहाल भाई ये मिस्त्री साहब हैं, उन्होंने सामान डाला है इसमें, ये आवाज़ अब बंद हो जाएगी। और ये भैया लगे हुए हैं नीचे काम करने से, काफ़ी टाइम हो गया भाई। मिस्त्री का भी काम काफ़ी मेहनत का काम होता है। उन्होंने जैक लगा रखा है, जैक पर गाड़ी खड़ी कर रखी है। दूसरी तरफ भी इन्होंने रबड़ लगाई हुई है वो, ठीक है। और ये तुम्हारा ये करेंगे अभी इसे, मतलब बैलेंस बनाएंगे इसका सारा, ठीक। मतलब आवाज़ ऐसे ही ख़त्म होगी। इसमें कुछ ऐसी रबड़ वगैरह होती है तो वो सूख जाती है, चलिए कुछ खड़खड़ की आवाज़ आती है। और ये बॉल जो इसका जो रॉड होती है, ये वाली रॉड जो मैं दिखा रहा हूँ, ये रॉड भी डलती है इसमें, जो माल ख़त्म हो जाता है जब होता है ऐसा, ठीक है। तो आप भी अपनी गाड़ी की समय समय पर मरम्मत करवा लिया करो भाई। इधर साइड का जो है, राइट साइड का जो है, जिधर ड्राइवर साइड का जो है, इधर तो आवाज़ नहीं आ रही थी, लेकिन इधर रबड़ वगैरह का काम मैंने करा दिया है, ठीक है। सस्पेंशन होना ज़रूरी है। सस्पेंशन का काम कराने के बाद भी आवाज़ आ रही थी, तो मैंने इसमें चेंजिंग और बदलाव करवाई और कुछ चीज़ें डलवाई, तो काम हो गया। दोस्तों, ये छोटा सा ब्लॉग था, मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए नमस्कार।